नमस्कार मित्रों, आज़ादी के अमृत महोत्सव के सिलसिले में हमने एकल काव्य पाठ की जो श्रृंखला आरंभ की है, आज उसी श्रृंखला में आपको मैं एक अनूठे ढंग के कवि से मिलाने जा रहा हूं, जो कवि होने के साथ साथ कहानीकार भी है और कहानीकार के अलावा वह बाकायदा एक साहित्यिक पत्रिका जो हमारे क्षेत्र की है पुष्पगंधा के नाम से, वो भी नियमित रूप से निकाल रहे हैं। निझावन की पहचान जो है वो साहित्यिक पत्रकारिता के नाते तो है ही, कविता कहानी के नाते भी हो गई। इनको लाला देशबंधु सम्मान वर्ष 2017 में दिया गया था साहित्य अकादमी के द्वारा, हरियाणा साहित्य अकादमी के द्वारा। और इनकी बहुत सारी कहानियों का अंग्रेज़ी में भी, गुजराती में, मलयालम में और पंजाबी में अनुवाद भी हो चुका है। और अब तक इनके 5 कविता संग्रह हैं, 10 कहानी संग्रह आ चुके हैं और 2 उपन्यास भी हैं। और उसके बाद बालोपयोगी साहित्य में भी इनकी जो है बहुत सी कृतियाँ आ चुकी हैं। लगभग 20 पुस्तकें बाल साहित्य से जुड़ी हुई भी इनकी प्रकाशित हो चुकी हैं। और इन दिनों में ये अम्बाला शहर में रहकर साहित्य साधना निरंतर रूप से कर रहे हैं। और उनका जन्म भी उसी शहर में हुआ था जहां ये वर्तमान रूप में अपनी सेवा में रत हैं। धन्यवाद। प्रिय दोस्तों, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। आज पूरा भारतवर्ष आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है। हरियाणा साहित्य अकादमी एकल काव्य पाठ के माध्यम से जो मंच प्रदान कर रही है, मैं निदेशक महोदय डॉक्टर चंद्र त्रिखा जी का धन्यवाद देता हूं कि इस एकल पाठ के लिए मुझे भी अवसर प्रदान किया गया। आप सभी को नव वर्ष की शुभकामनाएं देते हुए मैं शुरुआत कर रहा हूं नए साल के खाते में। नए साल के खाते में कुछ रंग भरे, उमंग भरे। नए साल के खाते में कुछ रंग भरे, उमंग भरे। शीतल हवाओं की फिरन पहनाए, शीतल हवाओं की फिरन पहनाए। मधुबन सी खुशबू फैलाएं, सागर जैसा उफान भरे। कुछ अपनी कहें, कुछ उसकी सुने, गहरे से पहचान करें। नए साल के खाते में कुछ गीत भरे, संगीत भरे। नए साल के खाते में कुछ गीत भरे, संगीत भरे। कोयल की कंठी का रस भर दें, पपीहे के सुर का सोज भरें। झिंगुरों के स्वर के बांध दे घूंगर, चंदन की खुशबू का लेप करें। नए साल के खाते में संबंध भरे, अनुबंध भरे। नए साल के खाते में संबंध भरे, अनुबंध भरे। टूटे रिश्तों की लड़ियों को फिर से गूंथें, फिर से जोड़ें। सिहरन होगी, सुकून मिलेगा, एहसास भरे, विश्वास भरे। नए साल के खाते में राष्ट्र प्रगति का प्रण लेकर अमृत महोत्सव का गुणगान करें। नए साल के खाते में कुछ रंग भरे, उमंग भरे। नव वर्ष को लेकर मेरा एक और दृष्टिकोण भी बनता है, उसे भी प्रस्तुत कर रहा हूँ। ऐ नववर्ष, ऐ नववर्ष, तूने तो हाथ बढ़ा थाम लिया मुझे। ऐ नववर्ष, तूने तो हाथ बढ़ा थाम लिया मुझे। अब उन लम्हों का मैं क्या करूं जिनसे जोड़ा था नाता। बांटे थे उनसे ढेर सारे सुख दुख, बांटे थे उनसे ढेर सारे सुख दुख। लुटाया था उन पर प्यार भी सारा। पिछला वर्ष मेरा अतीत ही नहीं, पिछला वर्ष मेरा अतीत ही नहीं। मेरे वर्तमान की पोटली में बंधी मेरी पूंजी है। कैसे खोल दूं इसे, क्यों कर छितरा दूं इसे।
आज यह मेरा खजाना है, कल मेरी धरोहर होगी। क्या तुझे सौंप दूं? वादा कर संभाल कर रखेगा इसे, वादा कर संभाल कर रखेगा इसे, जहां भी जाएगा साथ ले जाएगा। तुझे भी तो कोई साथी चाहिए, ये पूरा साथ देगा, मेरा यह वादा है तुझसे। पिछले वर्ष भी मैंने यही वादा दोहराया था, पिछले वर्ष भी मैंने यही वादा दोहराया था, उसे लाख समझाया था, वह धीमा धीमा मुस्कुराया था, धीरे धीरे आगे बढ़ने लगा था। कभी वह मुझसे, कभी मैं उससे अटखेलियां करने लगा था। जब वह बढ़ते बढ़ते घटने लगा, तब मैं उसकी नब्ज़ को छू पाया था। जब वह बढ़ते बढ़ते घटने लगा, तब मैं उसकी नब्ज़ को छू पाया था। वह भी मुझे अब जानने लगा था, वह भी मुझे अब जानने लगा था, मेरी शख्सियत को पहचानने लगा था। लेकिन वह खिसकता खिसकता जाने कहाँ छिप गया। दूर किसी पर्वत के पीछे सूरज सा ढल गया। पर मुझे पता है वह कभी कभी फिर आएगा, खिड़की खोल देखेगा मुझे, कभी हंसेगा, कभी मुस्कुराएगा, और फिर कभी जी भर कर रुलाएगा। उसके हाथ आने वाला अब मैं नहीं, अब मैं उसके हाथ आने वाला नहीं। आंखें खोल देख, इस वक्त मैं पूरे होश में हूँ। आंखें खोल देख, इस वक्त मैं पूरे होश में हूँ, तेरी ही आगोश में हूँ, आज मैं तेरी ही आगोश में हूँ। एक सत्य और आपके सामने ला रहा हूँ, आकाश का सत्य। आकाश, तुम सदियों से सूरज दिखा रहे हो। आकाश, तुम सदियों से सूरज दिखा रहे हो, लेकिन धरती पर अंधेरा और बढ़ता जा रहा है। हाथ को हाथ नहीं सूझ रहा, आदमी आदमी को निगलता चला जा रहा है। आकाश, तुम तो मृग तृष्णा हो ही। आकाश, तुम तो मृग तृष्णा हो ही, तुम्हारे आस पास मंडराती हर चीज मृग तृष्णा हो गई क्या? बापू ने जो सत्य की अलख जलाई थी, वो भी मध्यम पड़ने लगी है। बापू ने जो सत्य की अलख जलाई थी, वो भी मध्यम पड़ने लगी है। किसी ने ठीक कहा है, हर सत्य झूठ की कगार पर आ खड़ा हुआ है, और हर झूठ सर चढ़ के बोलने लगा है। बापू को सारे मजहब प्यारे थे, बापू को सारे मजहब प्यारे थे, फिर तुम क्यों दीवारें बनाने में लगे हो? फिर तुम क्यों दीवारें बनाने में लगे हो? विदेशी माल की होली जो बापू ने जलाई थी, उसे भूल फिर से अपनी तारों में विदेशी तारें जड़ने लगे हो। बाहर की आज़ादी को भीतर भी तो जानो, बाहर की आज़ादी को भीतर भी तो जानो। ये जो जीवन मिला है, इसे जीकर तो देखो। ये जो जीवन मिला है, इसे जीकर तो देखो। जीने का जो अमृत है, उसे पीकर तो देखो। मानवीय संवेदनाओं से जुड़ी एक और कविता, दर्द की तख्ती पर। कहीं फिर जंगल की किसी परी ने छड़ी घुमाई और मैं बुत से आदमी बन गया। जंगल में जो आग थी, मैं उसे हथेलियों पर धर लाया। जंगल में जो आग थी, मैं उसे हथेलियों पर धर लाया। हवाएं जो जंगल में चलती थी, उन्हें भी घर तक साथ ले आया।
आग और हवा का रिश्ता तुम जानते ही हो। आग और हवा का रिश्ता तुम जानते ही हो। हवाएं जब चलती हैं आग शोला बन जाती है। हवाएं जब चलती हैं आग शोला बन जाती है। मैं इन्हीं शोलों पर चलता रहा, इंसान के बनाए ऊंचे ऊंचे महलों में पलता रहा। लेकिन अजीब बात है, महल खामोश हैं जबकि जंगल में पेड़ बातें किया करते थे। लेकिन अजीब बात है, महल खामोश हैं जबकि जंगल में पेड़ बातें किया करते थे। महल में अंधेरा है जबकि जंगल में जुगनू साथ चला करते थे। महल में निरंतर चीख है जबकि जंगल मल्हार बुना करते थे। घर के लोग सपने हो गए, घर के लोग सपने हो गए। साथ चल तो रहे थे पर आधे ही रास्ते में खो गए। अब महल की अधपुती दीवारों से मेरा रिश्ता हो गया है। मैंने सांसों में भर ली है कमरों की घुटन। गुलाब की पंखुड़ियों से भी होने लगी है चुभन। अब बिस्तर माँ की लोरी नहीं सुनाते। अब बिस्तर माँ की लोरी नहीं सुनाते, बारूद भरने लगे हैं। कुछ पता नहीं आधी रात को सोए सोए ही विस्फोट हो जाए और मेरा कंकाल ताउम्र अपने टुकड़े ढूंढता रह जाए। हाय यह बारूद कौन बिछा गया, हाय यह बारूद कौन बिछा गया। आकांक्षाओं की कटारी मेरी आंखों में कौन लटका गया। हर दर्द की तख्ती पर मेरे दस्तखत कौन करा गया। अब कोई तो उस परी को बुलाए, अब कोई तो उस परी को बुलाए। फिर से वह अपनी छड़ी घुमाए ताकि मैं आदमी से बुत बन जाऊं और जंगल के फूल और पत्तियों के साथ झूमूं, नाचूं और गुनगुनाऊं।